Now this is the third video of periodic table. This I should have done in the previous video. General properties of F block elements, almost same of the D block elements. Heavy metals, high melting boiling point, variable oxidation state, generally colored, form complexes. And most of the actinide series are radioactive. Now our periodic table is again divided into metals, non-metals and metalloids. So total 90 metals are known and 6 metalloids, so 22 non-metals. The total number of elements in the periodic table is 100. Or R118. Now what are the advantages of the present form of periodic table? Number one, it gives exact position of elements in the periodic table. If you know the atomic number, you can predict its group, its period. Number two, that instead of studying 118 elements individually, we have to study only 18 groups. So it was easy to remember and reproduce all elements more clearly. And all the drawbacks of Mendeleev periodic table was corrected, that is position of the isotopes, then wrong order of the atomic mass, all were corrected because the long form of periodic table was in the order of increasing atomic number. Now only two defects of long form of periodic table is, number one, position of hydrogen. The position of hydrogen up till now is not fixed, but since our periodic table is in the increasing order of atomic number, therefore it is placed in first row. And second, the position of lanthanides and actinides, they are still placed outside the periodic table, and I think this disadvantage will remain forever. Now next is prediction of group, period, block, valency of an element. Now period of any element can be known by the number of shells present in the element. For example, sodium has atomic number 11. So we have to write down first electronic configuration. That is 1s2, 2s2, 2p6, 3s1. So the valence, that is outermost shell, will tell you the period. So total number of shells, this is K L M. So it means sodium is present in third period. Now group is defined by number of valence electrons. Now here the valence electron is 1, so it will tell you the group, it is first group. Now block, since S subshell is there, so S block. And valency is the number of electrons lost or gained to complete its octet. Since only one electron is present and it is easy to lose out one electron instead of taking in 7 electrons, so its valency is 1. So by knowing the that is atomic number, we can predict the position of the element in the periodic table. Now block is determined by the valence subshell, that is orbital. That just now I can take one more example. Suppose aluminium atomic number 13, so its configuration will be 1s2, 2s2,
2p6 3s2 and 3p1. So block is p. अंतिम इलेक्ट्रॉन जहां जाएगा और जिस भी सबशेल में जाएगा तो वो कहलाएगा उसका ब्लॉक. तो पी ब्लॉक हो गया. और अभी बैलेंस भी अगर ऐसा मैं आगे बताती हूँ. और पीरियड तो अगेन थर्ड पीरियड हो गया. और ये तीन आपके दिखाई दे रहे हैं, 2+1 3. और तो इसका मतलब तीन इलेक्ट्रॉन वो दे सकता है बजाय कि पांच लेने के. तो वैलेंसी भी इसकी हो गई 3. और अभी मैं आपको इसका ग्रुप निकालने के लिए बताती हूँ. नाउ फर्स्ट फॉर एस ब्लॉक. ग्रुप निकालने के लिए एस ब्लॉक में तो सिर्फ जो है नंबर ऑफ वैलेंस इलेक्ट्रॉन ही बता देता है. जैसे अभी हम आपको बताते हैं एक पोटेशियम. सोडियम बता चुके हैं. पोटेशियम का होता है एटॉमिक नंबर 19. कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे 1s2 2s2. इसका मतलब इसका वैलेंस इलेक्ट्रॉन किस में गया है, आपके s में गया है. और कितना गया है, 1 गया है. तो इसका ग्रुप हो गया 1. नंबर ऑफ वैलेंस इलेक्ट्रॉन जो है 1. पीरियड क्या हो जाएगा, पीरियड जो है बाहर का शेल 4th है. तो पीरियड हो गया आपका 4 हो गया. और वैलेंसी इसकी फिर 1 हो जाएगी. और ब्लॉक जो हो जाएगा वो आपका एस ब्लॉक. तो अब इसी तरह से आप जो है किसी का भी करो, लिथियम का करो, पोटेशियम का करो, रुबीडियम करो, सीसीएम करो. इसके लिए सोडियम आपको एग्जांपल बताएं. नाउ कम टू पी ब्लॉक. पी ब्लॉक में आपको मैंने बताया था कि जो है ग्रुप 13 से 18 तक होता है. वो कैसे होता है, देखिए आप. नंबर ऑफ वैलेंस इलेक्ट्रॉन इन एनएस प्लस एनपी और प्लस 10. ये 10 इसलिए जोड़ा जाता है कि बीच में 10 एलिमेंट ट्रांजिशन सीरीज किया जाता है, इसलिए इसको प्लस 10 किया जाता है. तो अब देखिए, आपको एग्जांपल एल्युमिनियम का पीछे लिया था. अब आपको हम ले लेते हैं सिलिकॉन का. ले लेते हैं सिलिकॉन. एटॉमिक नंबर 14 है. कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6. यहाँ तक हो गए आपके 10, 18 हो गए. फिर 18 हो गया, 10 दोबारा 6 18. अच्छा, ये तो 14, तो ये गलत हो गया. 3s2 और दो हो गया 12, और ये हो गया 12 और 2 हो गया. तो अभी आपने लिखा है NS, मतलब ये बाहर का शेल हो गया और N हो गया. तो NS में 2 इलेक्ट्रॉन है और P में भी कितने हैं, 2 हैं और आपका 10. तो कितना हो गया, 14. तो ग्रुप हो गया आपका 14. तो 13 से 18 तक में आपको NS का भी इलेक्ट्रॉन जोड़ना पड़ता है, NP का जोड़ना पड़ता है और 10 जोड़ना पड़ता है. पीरियड देखिए, पीरियड क्या होगा, 3 होगा. वैलेंसी 4 होगी. अब ब्लॉक क्या होगा, बाहर सबसे बाहर में कौन सा सबशेल है, पी. तो ब्लॉक हो जाएगा आपका पी. अब आइए आपको हम डी ब्लॉक के लिए समझाते हैं. डी ब्लॉक के लिए ग्रुप निकालने का तरीका होता है. पीरियड में तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ग्रुप में आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम आएगी. नंबर ऑफ वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स इन n-1d and ns, मतलब ns में जो इलेक्ट्रॉन हो और उसमें से एक कम करें डी में हो, वो दोनों को जोड़ेंगे तो ग्रुप नंबर मिलता है. ये फॉर
ग्रुप। पीरियड में तो कोई दिक्कत नहीं है, पीरियड में भी हम आपको बताएंगे। ये सब है स्कैंडियम, एटॉमिक नंबर 21 है। कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4, यहाँ तक 20 हो गया, 4s2 तक 20 हो जाता है, और फिर है 3d5। आप एक चीज ध्यान रखिए कि अगर जब भी हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लेंगे तो इलेक्ट्रॉन पहले 4s में जाता है। तो यहां से आप, आपने 3d1 किया तो अभी आपने क्या लिखा, 4s, और इसमें से एक घटाएंगे तो 3d, तो 2, इसमें दो इलेक्ट्रॉन है और इसमें एक इलेक्ट्रॉन, 2 + 1 = 3, तो ग्रुप हो गया आपका 3, ग्रुप हो गया 3। पीरियड जो है, लास्ट वाला पीरियड कौन सा होगा, फोर्थ होगा, तो इसलिए जो है ये आपका 4। फिर बच्चे, बहुत बच्चे कंफ्यूज रहते कि मैडम आपने 4s पहले लिखा है 3d, क्योंकि इसकी एनर्जी कम है तो इसलिए हमारा 4s में जाता है और फिर इसके बाद दोबारा से 3d में जाता है। तो ऐसा थोड़ी हो जाएगा, शेल की पोजीशन नहीं चेंज होगी ना, शेल तो पहले 1 आएगा, फिर 2 आएगा, फिर 3, तभी 4 आएगा, तो वैलेंस शेल तो 4s ही होगा। और ये अंदर वाला क्या है, पेनल्टीमेट शेल, क्या है, पेनल्ट, तो नंबर ऑफ वैलेंस शेल इलेक्ट्रॉन प्लस नंबर ऑफ पेनल्टीमेट शेल इलेक्ट्रॉन जो है वो ग्रुप देगा, तो ये हो गया 3, पीरियड हो गया 4, ब्लॉक हो जाएगा आपका डी, और इसकी वैलेंसी जो है आपकी 3 होगी। ये ट्रांजिशन एंटर में बहुत सारे होती हैं, लेकिन इसमें 3 होगी, ये पहला एलिमेंट है जो डी ब्लॉक को बिलोंग करता। अब आओ जिंक में, जिंक अगर लिखेंगे तो 1s2, 2s2, 2p6, फोर एस टू तक 20 हो गया, और उसके बाद ये पूरा 10 भर देंगे 30 हो जाएगा, एटॉमिक नंबर 30 मैंने लिखा हुआ है। अब देखिए इसमें क्या ग्रुप क्या हो जाएगा, एन एस में 2 है और n-1 बने 3d, तो 10 + 2 = 12, ग्रुप हो गया 12, पीरियड हो गया 4 और ब्लॉक हो गया। तो लाइक वाइज अब मैं इसको बाहर का ही लिखती हूँ, क्रोमियम का 24 होता है, तो ये हो गया 4s1 और 3d5, ग्रुप क्या हो जाएगा, 5 + 1 = 6, पीरियड क्या होगा 4, सब डी के लिए है ही। अब आइए मैंगनीज में क्या है, 4s2, आगे का नहीं लिखा है, आगे का ऊपर वाला से आप कॉपी कर रहे हैं, मतलब ऊपर वाला डिटो कॉपी होगा, ये हो जाएगा 5, तो यहाँ क्या हो जाएगा ग्रुप 7 हो जाएगा, कैसे 7 होगा, 5 + 2 = 7। एक चीज हम आपको और बता दें, अगर हम आपसे कहें कि आप जो है Zn2+ का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखिए, का मतलब 2+1 है, 2 इलेक्ट्रॉन शुड बी एलिमिनेटेड फ्रॉम जिंक, तो जिंक का ये आपका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है 4s2 3d10, तो इलेक्ट्रॉन पहले 4s में फिल करते हैं और जाते भी 4s से हैं, इलेक्ट्रॉन पहले जो है 4s से में भरेंगे भी और जाएंगे भी 4s, क्योंकि बाहर का शेल तो 4s ही है, तो यहाँ पे अगर 2 इलेक्ट्रॉन आप भेज दो तो 4s क्या हो जाएगा 0 और 3d10। तो कई बार पूछा जाता है कि आप आयंस फॉर्म में कॉन्फ़िगरेशन लिखो, याद रखिए फर्स्ट इलेक्ट्रॉन्स आर फिल्ड इन 4s ड्यू टू इट्स लेस एनर्जी, बट व्हेन दे टर्न इनटू आयंस द इलेक्ट्रॉन्स विल बी एलिमिनेटेड फ्रॉम 4s ओनली। बहुत गलती करते हैं बच्चे इसके लिए, नेक्स्ट इज पीरियोडिक प्रॉपर्टीज ऑफ एलिमेंट्स। पीरियोडिक प्रॉपर्टी ऑफ एलिमेंट्स मीन्स दोज प्रॉपर्टीज विच आर डायरेक्टली और इनडायरेक्टली रिलेटेड टू इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन एंड शोज अ रेगुलर ग्रेडेशन फ्रॉम
left to right in the period or from top to bottom in a group are called periodic properties. Under it, first we have to study is that is atomic radius. What is atomic radius? It is the distance from the center of the nucleus to the outermost shell containing electron. Nucleus से के और बाहर वाले shell के बीच की जो दूरी होती है उसको atomic radius कहते हैं. लेकिन ये बहुत मुश्किल है किसी भी एक atom के atomic radius को निकालने में. Size of the atom cannot be determined precisely क्योंकि इलेक्ट्रॉन क्लाउड से हम पता करते हैं कि इलेक्ट्रॉन यहाँ तक इलेक्ट्रॉन कोई शार्प बाउंड्री नहीं है. हम तो अपनी कन्वीनियंट के लिए न्यूक्लियस बनाया उसके बगल बगल से गोला बना दिया तो वो आप शेल मान लेते हैं. लेकिन देर इज नो शार्प डिस्टिंक्ट बाउंड्री अप टू विच वेयर द इलेक्ट्रॉन इज प्रेजेंट. ओनली बाय द इलेक्ट्रॉन क्लाउड डेंसिटी वी प्रिडिक्ट दैट इलेक्ट्रॉन इज अप टू दिस पोजिशन. दूसरी जो मुश्किल आई थी कि हम किसी एक सिंगल एटम को आइसोलेट नहीं कर सकते हैं. उसके लिए हमको जो है वो करना पड़ता है. तो इसीलिए हम एवरेज जो है निकालते हैं. नाउ टाइप्स ऑफ एटॉमिक रेडियाई. एटॉमिक रेडियाई में पहला है कोवेलेंट रेडियस. कोवेलेंट रेडियस इज 1/2 ऑफ द डिस्टेंस बिटवीन द न्यूक्लियाई ऑफ टू कोवेलेंटली बॉन्डेड एटम्स ऑफ द सेम एलिमेंट इन अ मॉलिक्यूल. मान लो आपने H2 लिया. H2 जो है वो आपका एक एटम हाइड्रोजन का ये है और एक एटम हाइड्रोजन का ये है. ये ओवरलैपिंग हो गई और ये न्यूक्लियस है और ये न्यूक्लियस. तो इनके बीच की दूरी का एवरेज जो है कहलाता है कोवेलेंट रेडियस. वही मैंने बताया ये न्यूक्लियस है, ये न्यूक्लियस है. इन दो न्यूक्लियस के बीच की दूरी का एवरेज जो हम लेते हैं वो कहलाता है कोवेलेंट रेडियस. इसमें हमेशा इनके बीच में क्या होता है, कोवेलेंट बॉन्ड बना रहता है. दूसरा है वैन डर वाल्स रेडियस. वैन डर वाल्स रेडियस में दो मॉलिक्यूल, ये फर्स्ट मॉलिक्यूल है और ये सेकेंड मॉलिक्यूल है. इन दोनों के बीच में जो डिस्टेंस होगा दोनों के सेंट्रल न्यूक्लियस के, उसका एवरेज जो होता है वो वैन डर वाल्स रेडियस कहलाता है. वैन डर वाल्स रेडियस जो है वो अधिकतर जो है आपके इनर्ट गैसेस में पाया जाता है, इसलिए इनको हम लोग इनर्ट रेडियाई भी कहते हैं, इनर्ट गैस रेडियाई भी कहते हैं, एक्सेप्ट ज़ेनन एंड क्रिप्टन. क्योंकि पहले ही माना गया था कि दे आर द इनर्ट कंपाउंड, दे डू नॉट, दे कैन नॉट फॉर्म कंपाउंड्स, बट आफ्टरवर्ड्स ज़ेनन एंड क्रिप्टन वर एबल टू फॉर्म सम केमिकल कंपाउंड. तो इसीलिए उनको अलग कर दिया गया. बाकी सब के रेडियाई को हम लोग इनर्ट गैस रेडियाई या वैन डर वाल्स रेडियाई भी कहते हैं. हमेशा वैन डर वाल्स रेडियाई जो है वो बड़ी होती है कोवेलेंट रेडियाई. नेक्स्ट है थर्ड टाइप ऑफ रेडियाई इज मेटालिक रेडियाई. उससे पहले आपको पढ़ना होगा व्हाट इज मेटालिक बॉन्ड. मेटालिक बॉन्ड इज द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बिटवीन द मोबाइल इलेक्ट्रॉन एंड द पॉजिटिव कर्नल इज कॉल्ड मेटालिक बॉन्ड. मतलब अगर मान लीजिए कि ये आपका सोडियम है, ये बीच में न्यूक्लियस है, सोडियम ने अपना एक इलेक्ट्रॉन दे दिया तो यहाँ पे हो गया पॉजिटिव. और दे के वो बाहर तो जाता नहीं है, वो बगल में ही रहता है. इसी तरह से दूसरा सोडियम एटम उसका ये, तो वो कह रहा है कि ये इस पे चार्ज आ गया पॉजिटिव और ये इलेक्ट्रॉन है ये नेगेटिव. तो इनके बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा, एक का न्यूक्लियस दूसरे के इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट करता, इसी को हम लोग मेटालिक बॉन्ड कहते हैं. सो मेटालिक रेडियस क्या है, इट इज अगेन 1/2 ऑफ द इंटर न्यूक्लियर डिस्टेंस बिटवीन द टू इन दो मेटल्स के बीच का जो दूरी होगा वो मेटालिक रेडियस कहलाता है. अब आपको अगर पता हो तो वैन डर वाल्स रेडियस आर ग्रेटर देन मेटालिक रेडियस आर ग्रेटर देन कोवेलेंट रेडियस. अब पीरियोडिक टेबल में आपको ग्रुप और पीरियड पहले पहचान लीजिए, फिर से याद दिला दे, आपको आता तो नहीं. ये कहलाता है ग्रुप और इस तरह से जाते हैं तो कहलाता है पीरियड. ये टॉप टू बॉटम है और ये हो गया आपका लेफ्ट टू राइट. तो व्हाट विल हैपन एज वी मूव फ्रॉम लेफ्ट टू राइट इन द पीरियोडिक टेबल टू द एटॉमिक रेडियस.
एटॉमिक रेडियस हमेशा घटता है. द एटॉमिक रेडियस डिक्रीजेस एज वी मूव फ्रॉम लेफ्ट टू राइट इन द पीरियोडिक टेबल बिकॉज वन वन इलेक्ट्रॉन्स आर फिल्ड इन द सेम पीरियड एंड द नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इन द शेल एंड द नंबर ऑफ प्रोटॉन्स इन द न्यूक्लियस गोज ऑन इंक्रीजिंग. देयरफॉर द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन इंक्रीजेस एंड कॉन्ट्रैक्शन इन साइज टेक्स साइज घट जाता है. द साइज डिक्रीजेस अप टू ग्रुप 17. अगेन इट अटेन्स द मैक्सिमम साइज बिकॉज ऑफ इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन डोमिनेट्स द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बिटवीन द इलेक्ट्रॉन्स. हिंदी में समझा दें, जैसे जैसे पीरियड में लेफ्ट टू राइट मूव करेंगे तो बैलेंस सेल में एक इलेक्ट्रॉन आया, फिर दूसरे वाले में दो हो गया, तीसरे वाले में तीन. ये ऐसे जोड़ लीजिए कि अगर सोडियम है उसका 11 11, यानी 11 प्रोटॉन न्यूक्लियस में और 11 न्यूट्रॉन इलेक्ट्रॉन बाहर शेल में. इस तरह मैग्नीशियम में 12 12, एल्युमिनियम में 13 13, ये बढ़ता गया. कहाँ तक बढ़ गया? क्लोरीन तक. तो जितने ज़्यादा इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन बढ़ेंगे उतना ही फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बढ़ेगा, तो साइज छोटा होता है. लेकिन जैसे ही ग्रुप 18 में जाते हैं शेल पूरी तरह से भर जाता है. तो ऑर्बिटल के बीच में जो ऑर्बिटल्स होते हैं, ये ऑर्बिटल्स हैं, तो ऑर्बिटल्स के में जो आपने इलेक्ट्रॉन फिलअप किए इनके बीच में रिपल्शन होना शुरू हो जाता है. जब रिपल्शन होगा तो मैक्सिमम साइज हो जाती है, मैक्सिमम साइज हो जाती है. तो याद रखना है लेफ्ट टू राइट डिक्रीजेस अप टू 17 एंड अटेन्स मैक्सिमम साइज इन द 18 ग्रुप. में ऊपर से नीचे जाएंगे तो हमेशा बढ़ेगा, क्योंकि के एल एम एंड शेल, शेल्स बढ़ी तो साइज बढ़ा. ये न्यूक्लियस है, ये पहला शेल, ये दूसरा शेल, ये तीसरा शेल. पहले का साइज इतना, दूसरे का इतना, तीसरे का इतना. और दूसरा, इनके बीच की दूरी भी बढ़ती जाती है. दूरी बढ़ती जाती है तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम होता जाता है और साइज बढ़ता जाता है. नेक्स्ट है आपका आयनिक रेडियाई. आयनिक रेडियाई जो है, व्हाट आर आयंस? आयंस आर फॉर्म्ड बाय लूजिंग एन इलेक्ट्रॉन और बाय गेनिंग एन इलेक्ट्रॉन. तो आयनिक रेडियाई इज डिफाइंड एज द इफेक्टिव डिस्टेंस फ्रॉम द सेंटर ऑफ द न्यूक्लियस ऑफ द आयन अप टू विच इट एक्सर्ट्स इट्स इन्फ्लुएंस ऑन इट्स इलेक्ट्रॉनिक क्लाउड. Always the radius of cation, ये क्वेश्चन बोर्ड आता है कई बार, always smaller than its parent atom. अब कैसे? सोडियम का जो है एटॉमिक नंबर होता है 11, तो कन्फिग्रेशन 2 8 1, मतलब तीन शेलों में इसने एक इलेक्ट्रॉन अपना निकाल दिया तो बन गया कैटाइन Na+. अब Na+ बनने के बाद उसके पास कितनी शेल रह गई? दो शेल रह गई. तो साइज छोटा होगा कि नहीं होगा? तो द साइज ऑफ कैटायंस आर स्मॉलर. इसी तरह से अगर आप लेंगे एनायंस, तो उल्टा द रेडियस ऑफ एनायंस आर ऑलवेज लार्जर देन दैट ऑफ इट्स पेरेंट एटम. नाउ हाउ इट इज? अगेन क्लोरीन एटॉमिक नंबर 17, सो कॉन्फिगरेशन इज 2 8 7. इफ इट एक्सेप्ट वन इलेक्ट्रॉन बिकम्स नेगेटिवली चार्ज, दैट इज एनायन. 2 8 8, शेल पूरी तरह से भर गया तो फिर क्या काम करेगा? एंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन. तो साइज जो है वो मैक्सिमम. नेक्स्ट आइसो इलेक्ट्रॉनिक आयंस और स्पीशीज. The ions or the atoms of different elements having same number of electrons but different magnitude of nuclear charge are called isoelectronic ions or atoms. For example, nitrogen N3-. Nitrogen के पास 7 इलेक्ट्रॉन अपने होते हैं, 3 उसने बाहर से लेके, 10. Oxygen O2-.
8 इलेक्ट्रॉन अपने दो लिया बार से 10, फ्लोराइड 9 अपने होता है एक बार से लिया 10, नियॉन के पास 10 होते ही हैं, सोडियम के पास 11 होते हैं एक दे दिया तो अगेन 10, इसी तरह से मैग्नीशियम ने दो दे दिया 10, एल्युमिनियम ने 3 दे दिया 10, तो सबके पास 10 10 इलेक्ट्रॉन है। तो सच अ स्पीसीज विच हैज सेम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन बट डिफरेंट मैग्नीट्यूड ऑफ न्यूक्लियर चार्ज आर कॉल्ड आइसोइलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज। अब इसमें क्या होता है, जिसके ऊपर जितना बड़ा चार्ज होता है वो उसका साइज उतना ही छोटा होता है। ऊपर जो सीरीज है उसमें N3- का साइज सबसे बड़ा होगा और एल्युमिनियम का साइज सबसे छोटा होगा। अच्छा सॉरी, नाउ नेक्स्ट इज आयनाइजेशन एनर्जी। Now, what is ionization energy? Now, ionization energy is the energy required to take out an electron from isolated gaseous atom to convert into cation. वो एनर्जी जो कि किसी भी एटम से इलेक्ट्रॉन निकालने में जरूरत पड़ती है कैटायन में कन्वर्ट होने के लिए, उसे आयनाइजेशन एनर्जी कहते हैं। उसे हम डेल्टा आई एच, डेल्टा आई एच से रिप्रेजेंट करते हैं। मान लो मैग्नीशियम है या मेटल है, मेटल है और गैशियस फॉर्म में है, उसमें हमने एनर्जी उसको दी तो वो बन गया कैटायन में और उसने अपना इलेक्ट्रॉन दिए, इसको हम आयनाइजेशन एनर्जी बोलते हैं डेल्टा आई एच। और यूनिट इसकी होती है इलेक्ट्रॉन वोल्ट पर एटम और किलो कैलोरीज पर मोल। Now, successive ionization energy. एक एक इलेक्ट्रॉन निकालने, जैसे एल्युमिनियम है, एल्युमिनियम के पास होता है एटॉमिक नंबर 13, तो 3 इलेक्ट्रॉन्स हैं वैलेंस, तो अगर वो फर्स्ट इलेक्ट्रॉन देगा वो फर्स्ट आयनाइजेशन एनर्जी, दूसरा देगा सेकेंड आयनाइजेशन एनर्जी, तीसरा देगा थर्ड आयनाइजेशन एनर्जी। तो द एनर्जी रिक्वायर्ड टू रिमूव फर्स्ट सेकेंड थर्ड इलेक्ट्रॉन फ्रॉम आइसोलेटेड गैशियस एटम इज कॉल्ड सक्सेसिव आयनाइजेशन एनर्जी। और इसको इक्वेशन से भी एक्सप्लेन किया है कि ये है एम गैस है, दिस इज जी प्लस फर्स्ट आयनाइजेशन एनर्जी गिव्स यू एम प्लस जी प्लस इलेक्ट्रॉन, एम प्लस ने फिर सेकेंड इलेक्ट्रॉन निकाला फिर सेकेंड आयनाइजेशन एनर्जी, और ये थर्ड निकाला। तो हमेशा याद रखिए कि थर्ड आयनाइजेशन एनर्जी विल बी ग्रेटर देन सेकेंड देन फर्स्ट, क्योंकि चार्ज स्पीशीज से इलेक्ट्रॉन निकालना उतना ही मुश्किल होता जाता है जितना कि न्यूट्रल एटम से आसानी से निकाल सकते हैं। फैक्टर्स अफेक्टिंग द आयनाइजेशन एनर्जी, फर्स्ट है न्यूक्लियर चार्ज, जितना ज्यादा न्यूक्लियर चार्ज होगा आयनाइजेशन एनर्जी उतना ही ज्यादा होता है। एटॉमिक साइज, जितना साइज छोटा होगा आयनाइजेशन एनर्जी उतना ही ज्यादा होगा। तीसरा है पेनिट्रेशन इफेक्ट, तो पहले आप जान लीजिए व्हाट इज पेनिट्रेशन इफेक्ट। द सबशेल विच इज नियरर टू द न्यूक्लियस हैज मोर पेनिट्रेटिंग पावर, इट मींस द इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट इन एस आर मोर नियरर टू न्यूक्लियस एंड हैज मोर पेनिट्रेटिंग पावर, सो इट विल हैव मोर आयनाइजेशन एनर्जी। तो एस इज ग्रेटर देन पी, ग्रेटर देन डी एंड ग्रेटर देन एफ। इसका एक बेस्ट एग्जाम्पल है मैग्नीशियम एटॉमिक नंबर 12 है, इसकी अगर आप कॉन्फिगरेशन लिखेंगे तो आपका होगा 1s2 2s2 2p6 3s2, और अगर एल्युमिनियम एटॉमिक नंबर 13 है तो वो हो जाएगा 3s2 3p1। अब ऐसे अकॉर्डिंग टू रूल हम ये बात करते हैं कि आयनाइजेशन एनर्जी ऐसे अगर पीरियोडिक टेबल में जाए तो घटता जाता है, लेकिन जब हम यहाँ से जाएंगे तो सॉरी बढ़ता जाता है, उल्टा आयनाइजेशन एनर्जी यहाँ से आते जाएंगे तो इंक्रीजेस,
लेकिन इसमें आयनाइजेशन एनर्जी मैग्नीशियम की ज्यादा होती है एल्युमिनियम से। क्यों? क्वेश्चन आता है एग्जाम में, आप बताएंगे कि ड्यू टू पेनिट्रेशन इफेक्ट, दूसरा कह सकते हैं ड्यू टू द सिंस द पी ऑर्बिटल इज मोर फार्दर देन एस ऑर्बिटल, सो लेस एनर्जी इज रिक्वायर्ड टू नॉक आउट दिस इलेक्ट्रॉन एज कम्पेयर टू, यहाँ दो इलेक्ट्रॉन है तो ये क्या है, पेयर्ड है, ज्यादा एनर्जी लगेगी एज कम्पेयर टू दिस सिंगल इलेक्ट्रॉन, यहाँ छह रहना चाहिए, एक ही है तो आसानी से निकल जाएगा, कम एनर्जी की जरूरत पड़ेगी। तो दो रीजन है, या तो आप लिखो कि ड्यू टू पेनिट्रेट मोर पेनिट्रेशन इफेक्ट ऑफ एस ऑर्बिटल इट हैज मोर आयनेशन एनर्जी, दैट इज मैग्नीशियम हैज ग्रेटर आयनेशन एनर्जी देन एल्युमिनियम, वो भी कौन सी, फर्स्ट आयनेशन एनर्जी। ऐसे भी पूछते हैं फर्स्ट फर्स्ट किसकी ज्यादा होगी, सेकंड किसकी ज्यादा होगी, तब इलेक्ट्रॉनिक कंफिगरेशन के हिसाब से बताएंगे। नेक्स्ट है आपका शील्डिंग इफेक्ट। शील्डिंग इफेक्ट का मतलब होता है कि बाहर के शेल और न्यूक्लियस के बीच में कुछ शेल्स प्रेजेंट होते हैं या सब शेल्स प्रेजेंट होते हैं, तो जैसे जैसे न्यूक्लियस और शेल के बीच में दूरी बढ़ती जाएगी तो नेट इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज घटता जाएगा, और जब नेट नेट इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज घटता जाएगा तो आयनाइजेशन एनर्जी भी घटती जाएगी। तो शील्डिंग ऊपर से नीचे जाते हैं तो शील्डिंग इफेक्ट काम में आती है, और उस वजह से जो है दूरी बढ़ा, न्यूक्लियर चार्ज कम हुआ, आयनाइजेशन एनर्जी घट गई। और नेक्स्ट फैक्टर है दैट इज इलेक्ट्रॉनिक कन्फिग्रेशन। इलेक्ट्रॉनिक कन्फिग्रेशन में आपको मैंने बताया है सेकेंड चैप्टर में कि एग्जैक्टली हाफ फिल्ड और फुली फिल्ड ऑर्बिटल्स आर मोर स्टेबल, सो दे विल रिक्वायर मोर एनर्जी टू नॉक आउट द इलेक्ट्रॉन, सो दे विल हैव मोर आयनाइजेशन एनर्जी। अगेन दिस क्वेश्चन इज आस्क्ड, दैट इज बेरिलियम हैज मोर आयनाइजेशन एनर्जी देन बोरॉन ड्यू टू इट्स एग्जैक्टली फुली फिल्ड ऑर्बिटल इन बेरिलियम एज कम्पेयर टू बोरॉन। नाइट्रोजन ऑक्सीजन, नाइट्रोजन में एग्जैक्टली हाफ फिल्ड है, ठीक है, एग्जैक्टली हाफ फिल्ड है, इस वजह से इसमें ये ज्यादा है, मतलब नाइट्रोजन की आयनाइजेशन एनर्जी ज्यादा हुई ऑक्सीजन से, ड्यू टू एग्जैक्टली हाफ फिल्ड मोर स्टेबल। तो ये फिर रूल के हिसाब से तो होता कि बेरिलियम की जो है कम होनी चाहिए और बोरॉन की ज्यादा, लेकिन उल्टा होता है ड्यू टू इट देयर इलेक्ट्रॉनिक कन्फिग्रेशन। और जब पूरा ऊपर लेफ्ट टू राइट जाएंगे और जब पहुंचेंगे 18th ग्रुप में, मतलब नोबल गैस में, तो आयनाइजेशन एनर्जी सबसे ज्यादा होती है ड्यू टू फुल्ली फिल्ड ऑर्बिट। नाउ फिर ऐसे जाते हैं ग्रुप में, आयनाइजेशन एनर्जी डिक्रीज टॉप टू बॉटम, पीरियड में जाएंगे तो क्या होगी, बढ़ेगी। ये पूछा जाता है क्वेश्चंस में, आपको याद रखना। तो इन टुडेज सेशन वी हैव स्टडीड द प्रॉपर्टीज ऑफ एफ ब्लॉक एलिमेंट, देन पीरियडिक प्रॉपर्टीज ऑफ एलिमेंट इन विच वी हैव स्टडीज टू एटॉमिक रेडियाई, डिफरेंट टाइप ऑफ एटॉमिक रेडियाई, आयनाइजेशन एनर्जी, फैक्टर्स अफेक्टिंग आयनाइजेशन एनर्जी,